So, I am audible. Can anyone confirm? You all can see the screen. My voice is clear. Please confirm on the chat box. Okay. Okay, great. So good morning guys. This is the second day of our 30-day session, Ghar Se Study Corona. So today we'll be discussing a few MCQ based on general awareness. So the news will be from the first 2 weeks of April, and we'll see how the questions are framed, how you should approach the whole general awareness section. And this session is going to be helpful for each and every kind of banking aspirants, including RBI grade B, SEBI grade A, NABARD grade A, and all other banking examinations. So before starting up the session, I'd like to tell you people something about the current situation. It is almost clear that the situation is way more dangerous than the last year, right? We do have a lot of commotion around us, and we have to fight it, right? We do not have any other option other than fighting, right? The situation was the same last year. People were anticipating the cancellation of some exams, postponement of some exams. And there was a lot of, you know, anticipation. There was a lot of commotion around. Yet the exams happened, right? People cleared the exams. People got their dream jobs. The people who studied, the people who took advantage of this gap, they capitalized on their preparation and they got their job. We need to do this for this year again, because we are also anticipating some delay in examination. Some exams have been postponed and some exams will postpone in future. Yet we have to take the advantage of this gap and we have to do 100%. We have to give 100% into it. Then only we can secure a job, right? And also I would like to request everyone to mask up and try avoiding going out unless it is very urgent. And please do register yourself for the world's biggest vaccination drive. The registrations are opening 4 p.m. today. Get yourself vaccinated and stay safe. So, this is the session, guys. You will be getting free classes 11 a.m., 3 p.m., and 7 p.m. every day for the next 30 days. We'll be covering each and every aspects of your exam, including general awareness, economic, social issues, finance and management, insurance topics, IT, agriculture, quant, reasoning, and English language availability. Okay, and also we at iExam, we assure you the best learning experience. That's why we have the best in the class. We have tied up with one of the best teachers in the banking field, Sushil Ragde sir. With Sushil Ragde sir and CP sir, we assure you the best kind of teaching and the best kind of learning experience with iExam B. We also are giving 25% off in our upcoming RBI Grade B online courses. You need to use this code SRCP25. You will be getting 25% off in our upcoming RBI Grade B course. We are starting a new batch. If you are willing to enroll, just give us a call on this number, or you can also visit our website. So let us come to our session. Let us see a news related to RBI, and then we'll see how we can frame question on this. Okay. So the news is telling us RBI has extended the deadline for processing auto debit payments by 6 months. What are these auto debit payments? You people must have paid your internet bill or your postpaid phone bills through Paytm or, you know, such apps. So what they do is, once you are opted for the payment of this, suppose you are paying your broadband bill, okay? आपने अगर एक बार आपका ब्रॉडबैंड बिल दे दिया, दे विल स्टोर योर क्रेडेंशियल्स एंड दिस ब्रॉडबैंड बिल विल बी रिपीटेड एवरी मंथ, ठीक है? दैट इज ऑटो डेबिट पेमेंट्स, ठीक है?
अभी आरबीआई ने क्या कहा, दिस इज नॉट गोइंग टू हैपन अनलेस द पेमेंट इंस्टीट्यूशन, अनलेस यू नो द पेमेंट ऑपरेटर इज इंक्लूडिंग एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन. सो विदाउट योर परमिशन दे कैन नॉट डेबिट योर अकाउंट एवरी मंथ. ठीक है, एंड आरबीआई हैज डिसाइडेड दैट बाई मार्च 31 दिस ईयर ईच एंड एवरी पेमेंट ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूडिंग द कमर्शियल बैंक्स, आरआरबीज, एनबीएफसीज, पेमेंट गेटवेज, दे नीड टू एडियर टू दिस एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन. हाउएवर आरबीआई हैज गिवन एन एक्सटेंशन ऑफ 6 months एंड एक्सटेंडेड द डेडलाइन टू सेप्टेम्बर 30, 2021. ठीक है, सो सी वी हैव रेड लॉट मेनी न्यू टर्म्स हियर, राइट? एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन, आरआरबीज, एनबीएफसी, कमर्शियल बैंक्स, पेमेंट गेटवेज, क्रॉस बॉर्डर एंड डोमेस्टिक पेमेंट्स, यूपीआई, प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स और पीपीआईज. सो वी हैव नोन, वी हैव लर्न दिस मेनी न्यू वर्ड्स, राइट? सो आवर अप्रोच शुड बी वी हैव टू बी यू नो प्रिपेयर टू लर्न मोर अबाउट दीज टर्म्स. सपोज फॉर एग्जाम्पल टेक आरआरबीज, वी नीड टू लर्न एवरीथिंग अबाउट आरआरबीज सो दैट एनी काइंड ऑफ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन इफ इट इज आस्ड इन द क्वेश्चन इफ इट इज आस्ड इन द एग्जाम यू शुड बी रेडी टू एंसर इट. सो टेक द एग्जाम्पल ऑफ आरआरबीज. सो वी ऑल नो दैट आरआरबीज हैव अ वेरी पिक्यूलियर इक्विटी अरेंजमेंट. दे आर ओन्ड बाई स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज द स्पॉन्सर्ड बैंक्स. सो हियर इज द फर्स्ट क्वेश्चन, वॉट इज द शेयर ऑफ स्टेट गवर्नमेंट्स इन इक्विटी ऑफ द रीजनल रूरल बैंक्स? Yes, please answer in the chat box. What is the share of state governments in RRBs? Ranjit, you are asking why RBI has extended this authentication factor, because you know these organizations were not ready to implement it in a very short notice. They were not ready to implement it. They sought for this extension and RBI finally approved the extension. Yes, it is 15%. So the stakeholders just see the pattern. The central government will have 50%, state government will have 15%, and the sponsored bank will have 35% in the regional rural banks. Second question also based on RRBs. RRBs were set up on the recommendation of which committee? Let's go to our basics. RRBs were set up on the recommendation of which committee? Yes, it is Narasimham Group, Working Group, 1975. After this group's recommendation, this Regional Rural Banks Act 1976 was enacted, and that led to the creation of RRBs in India. Very good, very good. So, here is another question. Which of the following are the objectives of RRBs? These are the three statements. You need to choose the correct option, the correct statements. To provide credit and other facilities to the small and marginal farmers, to provide credit and other facilities to agricultural laborers and artisans, to reduce regional imbalances and increase rural employment generation. What is or are the objectives of regional rural banks?
Yes, all of the above. All these three statements are the objectives of regional rural banks. So the basic idea is to give credit facilities to the small and marginal farmers, agricultural laborers, artisans, and small entrepreneurs in rural areas. As the name suggests, regional rural banks, the main focus is rural areas. So, what percentage of RRB's credit must go to the priority sector? What percentage of RRB's total credit must go to the priority sector? Yes, it is 75%. Almost everyone has given the correct answer. Yes, RRBs are required to provide 75% of their total credit to priority sector. Total credit means the total loan size. Okay? If a particular RRB is giving 100 rupees as loan, 75% must go to the priority sector. The last question on RRB. Which of the following statements about RRB is or are true? This can be a bit tricky. It is asking which of the following statements are true. These statements are RRBs need to maintain capital to risk weighted assets at 9%. RRBs are financial institutions which ensure adequate credit for agriculture and other rural sectors. NABARD refinances every financial institution in India except the RRBs. Sakshi, RRB as regional rural banks. Yes, these two statements are correct. It is natural, right? NABARD refinances to RRBs. We all know that. Even if you don't know that, आप एक बार ये सोच के देखो. NABARD refinances every financial institution in India. Is it possible? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मतलब प्राइवेट भी हो सकते हैं, गवर्नमेंट भी हो सकते हैं. नाबार्ड रिफाइनेंसेस एवरी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को तो नहीं कर सकता. ठीक है, सो दिस स्टेटमेंट हैज टू बी इनकरेक्ट. ठीक है, सो आरआरबीज आर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस व्हिच एंश्योर एडिक्वेट क्रेडिट फॉर एग्रीकल्चर एंड अदर रूरल सेक्टर्स. प्लीज रिमेंबर, आरआरबीज purview is not just limited to agriculture, but it also extends to other rural sectors as well. So CRR or capital adequacy ratio is the ratio of bank's capital in relation to its risk-weighted assets or current liabilities. जो Basel III norms है, it says to keep a capital risk-weighted assets of 8%. ठीक है, Basel III बोलता है कि we need to have this CRR of 8%. However, RBI has given a norm that Indian scheduled commercial banks are required to maintain a CRR of 9%. Please remember this. Basel says 8%, but RBI has mandated to keep it at 9%. So here is another news. RBI puts off card on file regulation for non-bank PS by 6 months. Again, a news related to the previous news. इसमें क्या हो रहा है? The payment aggregators and payment gateways. ठीक है, ये क्या है हम आगे देखेंगे. RBI ने बोला है this to payment aggregators and payment gateways. So, for example, you know, Paytm. ठीक है, RBI ने Paytm को बोला है कि
you cannot store the customer's information when they are making payments. ठीक है, PAPG guidelines, that is payment aggregator and payment gateway guidelines, bar merchants and payment aggregators from storing customer card credentials within their database or server. आप जब भी payment करते हो, they are storing your card number, right? They are storing your card number, your name, your expiry. Only thing they ask is your CVV code and OTP. So RBI has mandated that these payment aggregators cannot store the customer's credentials in their database or server. ठीक है, and this regulation again has been extended till December 31st 2021. Why? Because you know these aggregators and payment gateways need to work, need to create a certain infrastructure for you know following the guidelines of RBI. So that is the reason of delay. So a question based on this: which of the following statements about prepaid payment instruments or PPI is true? Which of the following statements about prepaid payment instruments is or are true? Sakshi is saying A. Any other answers? Good afternoon, Nitin. Yes, only A. Let us see what should be your approach for these kind of questions. See, Payment and Settlement Act 2005 defined PPIs as one of the instruments of payment. We all know that there is an act, Payment and Settlement Act. Agar something related to payment is happening, so it is natural that this act will explain it, right? So PPIs can come in the form of payment wallets only. So please be alerted when you read these kind of extreme words in your exam. PPIs can also come in the form of cards. We all know that. So only wallets is not possible. So all types of PPIs allow cash withdrawals. It is also an extreme statement. So these two statements are incorrect. So option A is the answer. अभी देखो यार PPI होता क्या है? See, as already discussed, PPIs are explained in the Payment and Settlement Act of 2005. Suppose you have a card, जो Sodexo card होता है, इसमें already पैसा रहता है, already you have some wallet balance, that is prepaid instrument. So Sodexo card आता है, we all know. तो this statement becomes incorrect, right? ये card format में तो आता ही है, तो wallet only is not possible. And also, can you do any kind of cash withdrawal from your Sodexo card? No, right? You only have to use in some particular stores or some particular hotels and restaurants. So cash withdrawal is not possible for every kind of PPIs. अभी देखो ये PPIs closed system में भी है, जैसे कि we talked about these branded cards and company cards or Sodexo card. Semi closed systems भी है, like Paytm wallets and everything. And open system में है, bank का ATM भी prepaid instrument है, right? You have something stored. Suppose you have 1000 balance in your bank account. So the ATM card also has 1000 balance. So there you can withdraw cash from using ATM card. That is open system. Closed system क्या है? बिल्कुल भी पैसा withdraw नहीं कर सकते हैं. Semi closed system क्या है? Wallets like Paytm. Paytm में आप जब store कर रहे हो, you can withdraw. How? You have to do the transfer to your bank, then only you can withdraw. और ये transfer का भी they are also charging. So that is a semi closed system. So which of the following allow sub merchants to accept credit and debit card payments and transfer without the need for a bank account? It is ideal for small to medium sized business that have low volumes of transactions. Batao.
ये सब मर्चेंट्स को हेल्प करते हैं टू एक्सेप्ट क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड्स। आप अगर एक छोटा बिजनेस ओन करते हो एंड यू डू नॉट हैव दैट इंफ्रास्ट्रक्चर टू एक्सेप्ट पेमेंट्स थ्रू डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड्स, दे विल हेल्प यू इन दैट एंड दे विल ट्रांसफर यू द मनी इवन इफ यू डो नॉट हैव अ बैंक अकाउंट, कैश में दे देंगे एंड इट इज आइडियल फॉर स्मॉल टू मीडियम साइज बिजनेस। Which of the following allows that? So yes, payment aggregator is the answer. Okay. So as discussed in the question itself, ये होते क्या हैं? सपोज यू हैव बिजनेस, आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है टू एक्सेप्ट क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड्स, तो आप क्या करोगे? सपोज ये पेटीएम का है, पेटीएम विल गिव यू अ क्यूआर कोड, तो इसमें पीपल विल ट्रांसफर, जितने भी आपका बिजनेस हुआ पीपल विल मेक पेमेंट्स थ्रू दिस क्यूआर कोड एंड एट द एंड ऑफ द डे अगर आपके पास बैंक अकाउंट है तो बढ़िया है, दे विल ट्रांसफर दिस मनी टू योर बैंक अकाउंट। अगर है नहीं है देन ओनली दे विल मेक यू कैश पेमेंट्स। अगर आपने कभी मार्केट में देखा होगा तो एवरी इवनिंग पेमेंट एग्रीगेटर्स के जो बंदे हैं वो घूमते रहते हैं और एवरी इवनिंग दे विल मेक द कैश पेमेंट्स टू दिस वेंडर्स। जो स्मॉल बिजनेस ऑपरेट करते हैं उनके लिए दिस इज वेरी बेनिफिशियल, दैट इज पेमेंट एग्रीगेटर। ठीक है, सो विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज करेक्ट? दीज आर द थ्री स्टेटमेंट्स बेस्ड ऑन अगेन पेमेंट एग्रीगेटर्स एंड पेमेंट गेटवे। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट? वी लर्न अबाउट पेमेंट एग्रीगेटर्स, अभी देर आर न्यू टर्म्स पेमेंट गेटवे, विल सी व्हाट आर पेमेंट गेटवेज। इफ यू नो प्लीज अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन। थ्री स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग पेमेंट एग्रीगेटर्स, पेमेंट गेटवे। ये संतनु दिस सीरीज विल कंटिन्यू फॉर द नेक्स्ट मंथ, फॉर द नेक्स्ट 30 डेज दिस सीरीज विल कंटिन्यू एंड विल बी कवरिंग ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ योर एग्जामिनेशन। हर एक टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। यस, ऑल ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, वेरी गुड एवरीवन। सो पेमेंट एग्रीगेटर्स हम देख लिए, दे एक्सेप्ट डेबिट क्रेडिट कार्ड पेमेंट्स ऑन बिहाफ ऑफ द मर्चेंट, ट्रांसफर टू द मर्चेंट लेटर। पेमेंट गेटवे एक्ट्स ओनली एज एन इंटरमीडियरी बिटवीन मर्चेंट एंड कस्टमर्स। तो पेमेंट गेटवे में होता क्या है? सपोज यू आर मेकिंग अ पेमेंट, सपोज यू आर मेकिंग अ पेमेंट टू आईबीपीएस, आपने जब एग्जाम फॉर्म भर रहे हो ना तो आईबीपीएस को आप पेमेंट कर रहे हो, दिस इज यू।
दिस इज आईबीपीएस, ये रहा पेमेंट गेटवे। तो व्हेन यू आर मेकिंग पेमेंट द यू विल यू नो डू द ट्रांसफर थ्रू डेबिट कार्ड। तो ये जो डेबिट कार्ड का जो पेमेंट है, दिस गेटवे विल प्रोसेस इट एंड ट्रांसफर टू द बैंक अकाउंट ऑफ आईबीपीएस। यहाँ पे कैश का कुछ डीलिंग नहीं होगा। सो ये एक ऑनलाइन इंटरमीडियरी है, ठीक है। इनका कोई प्रेजेंस आपको रियल लाइफ बिजनेस में नहीं मिलेगा। इनका ऑनलाइन इंटरमीडियरी, दे एक्ट एज ऑनलाइन इंटरमीडियरीज। व्हेन यू मेक पेमेंट, दिस पेमेंट इज प्रोसेस्ड थ्रू दिस गेटवे एंड योर पेमेंट इज ऑटोमेटिकली क्रेडिटेड टू द आईबीपीएस अकाउंट। तो बेसिक आइडिया बिहाइंड पेमेंट गेटवे इज दिस। सो पेमेंट गेटवे कैन बी ओन्ड बाई पब्लिक एज वेल एज प्राइवेट बैंक्स। हाँ, बोथ पब्लिक बैंक एंड प्राइवेट बैंक कैन ऑपरेट, राइट। मर्चेंट्स, वेंडर्स, पेमेंट एग्रीगेटर्स, दे ऑल कैन ओपन पेमेंट गेटवेज विथ ड्यू अप्रूवल्स, ठीक है। सो ऑल दिस थ्री स्टेटमेंट्स आर करेक्ट। सो लेट अस सी डिफरेंट काइंड ऑफ क्वेश्चन नाउ। वी ऑल नो दैट हाउ इम्पोर्टेंट जनरल अवेयरनेस इज फॉर ऑल ऑफ आवर एग्जामिनेशंस, एंड द क्वेश्चन बेस्ड ऑन स्पोर्ट्स ऑल्सो यू नो आर अ बिग पार्ट ऑफ योर जनरल अवेयरनेस प्रिपरेशन। सो विच क्रिकेटर हैज बीन अवॉर्डेड द आईसीसी प्लेयर ऑफ द मंथ अवार्ड फॉर मार्च? आईसीसी प्लेयर ऑफ द मंथ अवार्ड फॉर मार्च। गाइज, इवन इफ यू डोंट नो द आंसर, फील फ्री टू अटेम्प्ट इट। यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं हो रहा है, सो प्लीज अटेम्प्ट इट। यस, भुवनेश्वर कुमार इज द आंसर। सो वी ऑल नो दैट वी हैव अ फ्री डॉक्यूमेंट बीपीडिया टू कवर योर करेंट अफेयर्स एवरी मंथ। सो देर इज अ सेपरेट सेक्शन फॉर स्पोर्ट्स एंड दिस इज हाउ वी कवर द स्पोर्ट्स सेक्शन। मेन्स ओडीआई रैंकिंग बैटिंग, मेन्स ओडीआई रैंकिंग बॉलिंग, मेन्स टेस्ट रैंकिंग बैटिंग, मेन्स टेस्ट रैंकिंग बॉलिंग, ठीक है। सो दिस इज हाउ वी कवर दिस स्पोर्ट्स सेक्शन एंड यू कैन इजिली लॉग इन टू आवर वेबसाइट एंड डाउनलोड द बीपीडिया फ्री ऑफ कॉस्ट। सो अनदर क्वेश्चन ऑन स्पोर्ट्स, हु हैज बिकम द फर्स्ट इंडियन वुमेन सेलर टू क्वालिफाई फॉर द ओलंपिक्स आफ्टर अर्निंग अ स्पॉट इन द लेजर रेडियल इवेंट? दिस इज वन ऑफ द प्रेस्टिजियस इवेंट्स इन द ओलंपिक्स, लेजर रेडियल इवेंट। हु हैज बिकम द फर्स्ट इंडियन वुमेन सेलर? यस, नेत्रा कुमानन इज द आंसर। यू कैन ऑल्सो सी नेत्रा कुमानन बिकम्स फर्स्ट इंडियन वुमेन सेलर टू क्वालिफाई फॉर ओलंपिक्स। दिस इज अ स्क्रीनशॉट फ्रॉम बीपीडिया ओनली। दिस इज हाउ वी कवर एंड ऑल्सो यू कैन रीड मोर अबाउट दिस लेजर रेडियल इवेंट इन द लर्न अलोंग सेक्शन। व्हाट वी डू इन आवर बीपीडिया इज इफ यू कम अक्रॉस एनी स्ट्रेंज टर्म, एनी न्यू टर्म, we try to give you the basics about these things. So in the learn along section you can read about this laser radial event, okay. So the next question, Prince Philip recently passed away. He was the Duke of Prince Philip recently passed away. He was the husband of Victoria, Queen Victoria. Not Victoria, Elizabeth, sorry. So he was the Duke of which place? So, Duke of Edinburgh,
So we also have a section for obituaries in Bipedia. Here you can see, here's Prince Philip. He was the Duke of Edinburgh. ठीक है, क्वीन एलिजाबेथ टू, ये इनके हस्बैंड थे. सो वर्ल्ड होम्योपैथी डे इज सेलिब्रेटेड एनुअली ऑन विच डे? वर्ल्ड होम्योपैथी डे, ऑलमोस्ट इन एवरी एग्जाम यू आर आस्क्ड अबाउट दीज डेज स्टफ, एटलीस्ट वन क्वेश्चन वुड कम. सो वर्ल्ड होम्योपैथी डे इज 10th अप्रैल. ठीक है, 10th अप्रैल वर्ल्ड होम्योपैथी डे. ऑल्सो देर इज अ थीम, होम्योपैथी रोड मैप फॉर इंटीग्रेटिव मेडिसिन. सो 9th अप्रैल इज CRPF वेलोर डे. सो प्लीज रिमेंबर, वर्ल्ड होम्योपैथी डे इज 10th अप्रैल. So, who is appointed as the next Chief Election Commissioner? This is one of the most important events and it is a high probable question. Next Chief Election Commissioner. Abhi recently declared hua hai and this was all in the news. Who is appointed as the next Chief Election Commissioner? Very good. Yes, Sushil Chandra. He has been appointed as the next Chief Election Commissioner. So, what is India's rank in the Inclusive Internet Index? It is released by EIU. Economist Intelligence Unit and Facebook. This is an index jointly developed by Facebook and EIU. So what is India's rank in this index? The index name is Inclusive Internet Index. Yes, 49th is the India's rank. The index is topped by Sweden, followed by United States and Spain. ये score कैसे decide होता है this index में? Availability, affordability, relevance and readiness. These are the four categories. तो India का rank 49th है. So actor Sonu Sood has been made the brand ambassador of which state COVID vaccination program? So actor Sonu Sood has been roped by which state for their vaccination program? We all know how Sonu Sood has actively participated in this COVID situation. He has helped so many migrant laborers and he is also now helping so many people to get required oxygen and required medications. So yes, Punjab is the answer. Punjab appoints Sonu Sood as the brand ambassador of COVID vaccination drive. So this is again a news, very important news. RBI enhanced loan limit against negotiable warehouse receipts. The earlier the loan limit was 50 lakh and RBI has extended it to 75 lakhs. E receipts hote kya hai, we'll see later. So let us do a question on this. Which of the following statements about negotiable warehouse receipts is or are true? These are the three statements. Please read these statements carefully and try to attempt this question. Which of the following statements about negotiable warehouse receipts is true?
देखो एक इसका एस्पेक्ट तो हमने डिस्कस ऑलरेडी कर दिया, तो लोन लिमिट फॉर बोरो इज 75 लाख। दीज आर द थ्री स्टेटमेंट्स अबाउट नेगोशिएबल वेयरहाउस रिसीट्स। इवन इफ यू आर नॉट श्योर, प्लीज ट्राई टू अटेम्प्ट करने में कोई दिक्कत नहीं होगा आपको, ना ही कोई नेगेटिव मार्किंग हो रहा है यहाँ पे, नीदर एनी वन इज यू नो क्रिएटिंग एनी ग्रज अगेंस्ट यू, प्लीज अटेम्प्ट। ओके, वैष्णवी सिंह ई, ऋषिकेश ई, प्रदीप रंजीत ई। यस, ऑल ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स आर करेक्ट। इट विल एनेबल स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स टू डायरेक्टली ट्रेड द स्टोर्ड प्रोड्यूस। दिस रिसीट्स कैन बी ट्रेडेड विद सिलेक्टेड वेयर द सिलेक्टेड वेयर हाउस डेवलपमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी रजिस्टर्ड वेयर हाउसेस ओनली। एंड हाउ दिस विल वर्क विल सी। सो दिस वेयर हाउस रिसिट, दे आर अ मॉड्यूल ऑफ ई नैम। वेयर हाउस डेवलपमेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी इज द अथॉरिटी दैट यू नो दैट अप्रूव्स द वेयर हाउस टू बी पार्टिसिपेटिंग इन दिस होल प्रोसेस। एंड आर बी आई डिसाइडेड टू इंक्रीज द लोन लिमिट फ्रॉम 50 लाख टू 75 लाख। ठीक है, सो इसमें बेसिकली होता क्या है, विल सी। सपोज यू आर ए फार्मर, ठीक है, और आपके पास फॉर से 100 kg ओनियन है एंड यू वॉन्ट टू स्टोर इट इन एनी वेयर हाउस। तो यू अप्रोच अ वेयर हाउस, ये वेयर हाउस हो गया, तो दे एग्रीड टू स्टोर योर 100 kg ओनियन। ठीक है, तो ये जो 100 kg आपका ओनियन ये रखे, तो दे विल गिव यू अ रिसिट, दैट इज नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिट। ये रिसिट लेके आप जाओगे, तो ये रिसिट को आप करोगे क्या, ये रिसिट को आप और कोई वेयर हाउस दिखा के वहां से यू कैन ऑल्सो टेक योर ओनियन और ऑल्सो यू कैन डू ट्रेडिंग ऑन दिस रिसिट्स। ठीक है, एंड ऑल्सो यू कैन गेट अ लोन शोइंग दिस रिसिट। सपोज आपके पास ये 100 kg ओनियन आपका वेयर हाउस में पड़ा हुआ है एंड यू नो कि ये दिस थिंग्स विल बी रेडी टू बी सोल्ड आफ्टर अ मंथ, तो ये मंथ में आप करोगे क्या, आपके पास तो पैसा है नहीं। टिल द टाइम यू नो सेल ऑल योर स्टफ, यू डू नॉट हैव मनी टू स्टार्ट अगेन, तो आप करोगे क्या, ये रिसिट लेके बैंक को अप्रोच करोगे। एंड द मैक्सिमम लोन द बैंक्स कैन गिव यू इज 75 लाख ऑन दिस रिसिट्स। ठीक है, अपन शोइंग दिस रिसिट्स यू विल बी गेटिंग लोन्स फ्रॉम बैंक्स। ठीक है, सो दिस इज द आइडिया ऑफ नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिट सिस्टम। ओके, सो लेट्स सी अ क्वेश्चन ऑन ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर, ईसीईसी। इन द बिल्डिंग ऑफ ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर विच ऑर्गेनाइजेशन इज टू इन्वेस्ट $500 million। दिस कॉरिडोर्स आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ऑफ लेट यू नो दिस कॉरिडोर्स हैव बीन इन द न्यूज बिकॉज द गवर्नमेंट हैज स्टार्टेड फोकसिंग ऑन द क्विक बिल्डिंग ऑफ दिस कॉरिडोर्स। सो इसी वजह से ये बहुत न्यूज में है। सो आप बताओ, ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर में इन्वेस्ट करेगा पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन $500 million, विच इंस्टीट्यूशन। नीलेश इज सेइंग एडीबी, साक्षी इज सेइंग अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक। ओके, दैट इज न्यू। ऋषिकेश सेइंग वर्ल्ड बैंक। यस, एशियन डेवलपमेंट बैंक इज द आंसर। सो ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर इज इंडियाज फर्स्ट कोस्टल इकोनॉमिक कॉरिडोर। इट विल बी ऑफ 2500 किलोमीटर्स। एशियन डेवलपमेंट बैंक विल इन्वेस्ट इन इट। वट इज द अमाउंट? 500 मिलियन। ये अमाउंट भी आप याद रख लो क्योंकि दे कैन बी अनदर क्वेश्चन बेस्ड ऑन दिस ऑल्सो। ठीक है, विच ऑफ द फॉलोइंग कॉरिडोर्स डज नॉट मेक ए पार्ट ऑफ द ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर? देर आर सर्टन मिनी कॉरिडोर्स इन द ईसीईसी और ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर। विच ऑफ द फॉलोइंग कॉरिडोर्स डज नॉट मेक ए पार्ट ऑफ द ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर्स?
यस, ऑल ऑफ द अबव आर इन ईसीईसी, ठीक है, चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, विशाखापट्टनम चेन्नई उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल इकोनॉमिक कॉरिडोर, ठीक है। सो यहाँ पे यू कैन सी एशियन डेवलपमेंट बैंक अप्रूव्ड दिस लोन फॉर ईसीईसी। दिस इज बेसिकली द कॉरिडोर वी आर टॉकिंग अबाउट, जो कि ईस्ट कोस्ट में हो रहा है। यू कैन सी हियर इट स्ट्रेचेस फ्रॉम वेस्ट बंगाल टू तमिलनाडु, ठीक है। ओके, लेट अस डिस्कस अनदर कॉन्सेप्ट, दैट इज ट्रेड्स। ट्रेड्स क्या है, कैसा काम करता है, विल सी। सो फर्स्ट फर्स्ट टेल मी, व्हाट डज द डी स्टैंड फॉर इन ट्रेड्स? ट्रेड्स प्लेटफॉर्म में डी स्टैंड फॉर व्हाट? योर ऑप्शंस आर डिस्काउंट, डिनोमिनेशन, डुप्लीकेट, डिस्टेंस, नॉन ऑफ द अबव। इन ट्रेड्स प्लेटफॉर्म डी स्टैंड फॉर व्हाट? ट्रेड्स प्लेटफॉर्म काम कैसे करता है, दिस इज अ वेरी यू नो पिक्यूलर सेटलमेंट, कैसे काम करता है ट्रेड्स, विल सी दैट। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी आपको जानना पड़ेगा अबाउट दिस ट्रेड्स प्लेटफॉर्म। सो यस, इट इज डिस्काउंट, ट्रेड रिसीवेबल्स डिस्काउंटिंग सिस्टम, ठीक है। ट्रेड रिसीवेबल्स डिस्काउंटिंग सिस्टम इज ट्रेड्स। सो विच ऑफ द फॉलोइंग अबाउट ट्रेड्स इज करेक्ट? दीज आर द थ्री स्टेटमेंट्स, विच ऑफ द फॉलोइंग अबाउट ट्रेड्स इज करेक्ट? सो इट इज एन इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म फॉर फैसिलिटेटिंग डिस्काउंटिंग ऑफ ट्रेड रिसीवेबल्स ऑफ एमएसएमईज। ओनली एमएसएमईज कैन पार्टिसिपेट एज सेलर्स। कॉर्पोरेट, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, पीएसयूज, एनी अदर एंटिटी कैन पार्टिसिपेट एज बायर्स इन ट्रेड्स। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू? यस, ऑल ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स आर करेक्ट। तो बेसिकली ट्रेड्स में कैसे होता है, देखो। सो वी ऑल नो द ट्रेड्स इज फॉर एमएसएमईज ओनली, ठीक है। दो इट इज एक्सट्रीम वर्ड, आपको ये याद रखना है कि एमएसएमईज ओनली कैन पार्टिसिपेट एज सेलर्स इन ट्रेड्स। तो ट्रेड्स प्लेटफॉर्म में होता क्या है, सपोज यू हैव अ बिजनेस दैट इज एमएसएमई। यहाँ पे एक एमएसएमई का बिजनेस है और ये रहा ट्रेड्स प्लेटफॉर्म, और आपका जो एमएसएमईज का प्रोड्यूस है, यू सेल दोज थ्रू दिस ट्रेड्स प्लेटफॉर्म। एंड अदर साइड एज बायर्स कौन है, कॉर्पोरेट्स हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, पीएसयूज हैं, एनी अदर एंटिटी, कोई प्राइवेट प्लेयर भी हो सकता है, कोई सिंगल आदमी भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, दे कैन बी बायर्स। तो सपोज आप 100 करोड़ का वर्थ में कुछ सामान बेच रहे हैं थ्रू ट्रेड प्लेटफॉर्म, ठीक है, और ये दिस इज रिलायंस। सपोज रिलायंस आपका ये 100 करोड़ का खरीद रहा है थ्रू दिस ट्रेड्स प्लेटफॉर्म। व्हाट दे विल डू इज, सो अगर ये आपका चीज़ खरीदते हैं, दे विल नॉट मेक द पेमेंट इमिडिएटली, राइट। तो ये क्या करते हैं, एक वाउचर आपको प्रोड्यूस आपको देते हैं, एक वाउचर आपको मिलेगा दैट इज वर्थ ऑफ 100 करोड़ का सेल्स जो आपने बनाया, ठीक है। तो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन ऑक्शन फॉर दिस वाउचर। यही ट्रेड्स प्लेटफॉर्म में ना बैंक्स होंगे, ठीक है, ये बैंक्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ये यहाँ पे रहेंगे। तो ये क्या करेंगे, आपके वाउचर्स के ऊपर ये फिर से लोन देंगे। अगर आपका ये 100 करोड़ का पैसा यहाँ पे फंस जाता है तो योर बिजनेस विल बी शट डाउन, राइट।
तो जब तक रिलायंस से पैसा नहीं आया है तब तक व्हाट यू विल डू, तो आप क्या कर सकते हो, ये वाउचर दिखा के यू कैन गेट सम लोन फ्रॉम दिस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड यू कैन स्टार्ट अगेन योर बिजनेस. दैट इज द होल आइडिया ऑफ ट्रेड्स प्लेटफॉर्म. सो इन ऑर्डर टू सेटअप ऑपरेट अ ट्रेड्स प्लेटफॉर्म, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग गिव्स ऑथराइजेशन? In order to set up operator trades platform, which of the following gives authorization? Please bear in mind, इसमें financial institutions play करते हैं. Already discussed, financial institutions play करते हैं. इसमें buyers हैं, sellers हैं, MSMEs हैं. तो ये पूरा प्लेटफॉर्म बनाने के लिए ऑथराइजेशन कौन देगा? यस, सी आरबीआई इज द आंसर. नीलेश, यू आर करेक्ट. देखो, एज आई ऑलरेडी टोल्ड कि अगर ट्रेड्स प्लेटफॉर्म में ये फिनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पार्टिसिपेट करते हैं तो इट इज द ड्यूटी ऑफ आरबीआई टू चेक अगर सब कुछ सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है. एमएसएमईज आ रहे हैं जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जब पैसों की बात आ जाए तो वी शुड नॉट एक्सपेक्ट कि आरबीआई चुप बैठ जाएगा. ठीक है, बैंक्स एंड एवरीथिंग दे आर पार्टिसिपेटिंग, सो आरबीआई गिव्स द फाइनल ऑथराइजेशन टू सेट अप ट्रेड्स प्लेटफॉर्म. तो सी, यहाँ पे देर आर सम न्यूज अबाउट ट्रेड्स प्लेटफॉर्म, सो दैट इज हाउ यू शुड रीड कि ट्रेड्स प्लेटफॉर्म का न्यूज आया, देन यू चेक वेदर यू नो एवरीथिंग अबाउट दिस ट्रेड्स प्लेटफॉर्म और नॉट. कॉन्सेप्चुअली आपको ये कॉन्सेप्ट कैसे पता है कि नहीं पता है. वंस यू आर गुड विद द कॉन्सेप्ट देन एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन थ्रोन एट यू इन द एग्जामिनेशन यू विल बी एबल टू क्रैक इट. ठीक है, सो गाइज, दिस इज द एंड ऑफ आवर सेशन टुडे. प्लीज रिमेंबर, विल बी गिविंग यू वीडियोज, लाइव सेशंस ऑन ऑलमोस्ट एवरी एस्पेक्ट्स ऑफ योर एग्जामिनेशन प्रोसेस. 11 AM, 3 PM, 7 PM एवरी डे यू विल बी गेटिंग योर क्लासेस for the next 30 days free of cost. Ghar se study corona, and please remember 25% off on our RBI grade B course. New batch is starting soon, so please use this coupon code SRCP25 to enroll in our course. You will be getting guidance from these two eminent educators in our industry, Sushil Ragade sir and CP sir. Theek hai, please visit our website or call to this number to know more about our courses, and also don't forget to subscribe to our channel and like this video and share this video. Okay guys, I hope you like the session, and let us wind up the session. Stay indoors, stay safe, do not ever forget to mask up. Have a good day guys.